हाय दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। मैं आज आप लोगों के साथ मच्छी का सालन शेयर करने जा रही हूँ, जिस तरीके से मैं घर में बनाती हूँ। और उसके लिए हम चीज़ें देखेंगे। 1 किलो हमें मच्छी लेना है। यहाँ पे मैं खजूरी मच्छी का इस्तेमाल कर रही हूँ। आप अपनी पसंद की कोई भी फ़िश ले सकते हैं। 3 टमाटर लेंगे, 1 मीडियम साइज़ का लहसुन लेंगे, 3 से 4 हरी मिर्ची लेंगे और कड़ी पत्ता लेंगे 3 से 4। यहाँ पे कोकनी मसाला यूज़ कर रही हूँ मैं, 2 चम्मच। कड़ी पत्ता लेंगे और 1 टमाटर अलग से कट करके रखेंगे। हाफ़ टी स्पून धनिया लेंगे, हाफ़ टी स्पून जीरा और काला मिरी लेंगे 3 से 4। नमक लेंगे स्वाद के अनुसार। हाफ़ टी स्पून हल्दी पाउडर लेंगे। इमली का पल लेंगे और हरा धनिया लेंगे थोड़ा सा कटा हुआ। सब में पहले मसाला पीस के लेंगे हम। यहाँ पे मैं टमाटर कट करी और मिक्सी पॉट में सारे मसाले डालते जाऊँगी। यहाँ पे मैं मसाला भून नहीं रही, इसे डायरेक्ट पीसती हूँ मैं। और कढ़ाई रखेंगे गैस के ऊपर, 3 चम्मच तेल डालेंगे और हाफ़ टी स्पून रेड चिली पाउडर डालेंगे और फिर मसाला डालेंगे पिसा हुआ। और मसाले को अच्छे से भून के लेना है हमें। साथ में कड़ी पत्ता भी ऐड कर देंगे उसके अंदर। और इसमें थोड़ा सा हरा धनिया डालूँगी, नमक ऐड कर दूँगी और मसाले को हमें अच्छे से भून के लेना है, कम से कम 10 मिनट तक। और साथ साथ में थोड़ा थोड़ा करके पानी भी इसमें ऐड करते जाना है जब हम मसाला भूनेंगे। तो यहाँ पे मैं मसाले का पानी यूज़ कर रही हूँ और मसाले को अच्छे से भून के लेंगे। मसाला भून के तैयार है। इसमें पानी मिला दूँगी 1.5 कप और अभी सालन को अच्छे से पकने दूँगी। और सालन पक चुका है, अभी मच्छी इसमें ऐड करते जाऊँगी। मच्छी ऐड करने के बाद हमें हल्के हाथ से इसे अच्छे से घुमा के लेना है फ़िश को। और ढक्कन से ढक के फिर से हम इसे पकाएंगे 10 मिनट के लिए धीमी आंच में। और उसके बाद में इसमें ऐड करूँगी मैं टमाटर, इमली का पल डालूँगी और हरा धनिया डालेंगे ऊपर से। और फिर से ढक्कन से ढक के थोड़ा पकने देंगे सालन को और मच्छी को। आप देख सकते हैं सालन पक के तैयार है। काफ़ी टेस्टी बनती है। आप इसे मेथी खिचड़ी के साथ या खिचड़ी के साथ भी खा सकते हैं, रोटी के साथ भी खा सकते हैं, चावल की रोटी के साथ भी खा सकते हैं। और आज की रेसिपी आपको कैसी लगी ज़रूर बताइए और मेरे चैनल को शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। इंशाल्लाह फिर मिलूँगी अगली रेसिपी के साथ। अल्लाह हाफिज़। थैंक यू।